नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट नीतीश। आज हम बात करेंगे अजवाइन के बारे में। उम्बेलफिर, ये इसका साइंटिफिक नेम है और ये उम्बेलफिर परिवार की एक झाड़ीनुमा वनस्पति है। यह बिशप की घास और कैरम के बीज के रूप में भी जाना जाता है। भारत में ये नॉर्मली घरों में और खाना पकाने के लिए और दवाइयों में भी इसका बहुत उपयोग होता है। इवन भारत में नहीं, पूरी दुनिया में इसका बहुत उपयोग होता है। बट यह पेट दर्द के इलाज के लिए बहुत हमारे भारतीय इंडियन फैमिलीज में बहुत कॉमन है। तो अजवाइन के लाभ: सर्दी का इलाज, चिरकारी व आवर्तक ठंड के लिए अजवाइन के तेल, तले हुए बीज 1 से 2 ग्राम की खुराक में 15-20 दिन लेने के लिए सलाह दी जाती है। गुनगुने पानी के साथ अजवाइन के बीज चबाना खांसी में भी एक अच्छा इलाज है। अम्लता के लिए, अम्लता एक अगर आपके पेट में जलन हो रही है या कुछ ऐसा, उसे हम अम्लता बोलते हैं। अजवाइन के बीज को एंटी हाइपर एसिडिटी के गुण होते हैं। अम्लता के रोगी सुबह सुबह भोजन के बाद गुनगुने पानी के और नमक के साथ अजवाइन का उपयोग कर सकते हैं। 10-15 दिन लिए जाने पर यह अच्छे परिणाम दिखाई देते हैं। अस्थमा के लिए, अगर आपको अस्थमा है तो अजवाइन आपके लिए बहुत लाभकारी है। गर्म पानी के साथ अजवाइन के बीज उपभोग करने से शरीर के अगर आपको ठंड लगे तो आपको तुरंत राहत मिलेगी। खांसी व बलगम का भी निष्कासन होगा। हमें सर्दियों में बलगम का बहुत प्रॉब्लम रहता है, तो ये खांसी और बलगम के लिए बहुत अच्छी है। आप जैसे अस्थमा का, जिसको भी अस्थमा है, या आपके माता पिता या आपके परिवार में किसी को, तो उनको अस्थमा और गुड़ का पेस्ट 1 चम्मच दिन में 2 बार लेने के लिए कहें और वो ठीक हो सकते हैं। पेट के दर्द के लिए अजवाइन बहुत अच्छी है। हम अपने माँ बाप से भी सुनते आए हैं ये चीजें, और हमारे माँ बाप ने हमारे लिए किया भी है जब हमें पेट दर्द होता था। अजवाइन को जस्ट एक छोटी सी मात्रा में लीजिए, नमक के साथ व गर्म पानी के साथ। आपका पेट दर्द या आपने कुछ ज्यादा खा लिया है, उल्टा सीधा खा लिया, तो आपका वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर आपको गुर्दे संबंधी विकार हैं, अगर आपको गुर्दों में कुछ प्रॉब्लम है, तो अजवाइन के बीज गुर्दे की पथरी के इलाज के लिए बहुत प्रभावी हैं। आजकल के खाने पीने की वजह से हमें स्टोन या पथरी जिसे हम कहते हैं, उसकी बहुत प्रॉब्लम हो चुकी है। वो गुर्दों के विकार के लिए बहुत इलाज करने के लिए बहुत उपयोगी है। आप इसे सुबह शाम गर्म पानी के साथ लीजिए, आपको पथरी में बहुत आराम मिलेगा। कई बार तो पथरी बहुत ज्यादा बड़ी हो जाती है, तो डॉक्टर इसे अजवाइन लेने के लिए सलाह भी देते हैं। मुंह की समस्याओं के लिए, अगर आप अगर आपके माफ कीजिएगा, अगर आप अजवाइन के बीज यूज करते हैं, तो अगर आपके दांत में दर्द है, या आपके मुंह से बदबू आती है, या क्षय रोग है, आपके मुंह में लौंग, अजवाइन तेल या पानी से रोजाना साफ करें। आप अजवाइन वैसे भी मुंह में रख सकते हैं, तो आपके मुंह से बदबू, आप इसे एज अ पेपरमिंट भी यूज कर सकते हैं, आपके मुंह से बदबू बिल्कुल नहीं आएगी। एक्जिमा के लिए एक पेस्ट बनाने के लिए गुनगुने पानी के साथ अजवाइन के बीज को पीस लें। इस पेस्ट को चेहरे व शरीर के किसी प्रभावित हिस्से पर लागू करें। इससे अच्छे परिणाम कोशिश करें। अजवाइन पानी के साथ प्रभावित हिस्से को धोएं। तो अगर आपको स्किन की कोई प्रॉब्लम है तो ये उसमें भी बहुत लाभकारी है। गठिया के लिए, आजकल हमें गठिया खासकर बुजुर्गों में बहुत आम हो चुका है, तो अजवाइन के बीज का तेल गठिया दर्द के इलाज करने के लिए बहुत उपयोगी है। गठिया दर्द से राहत पाने के लिए अजवाइन के बीज का तेल नियमित रूप से जोड़ों पर लगाएं। हमारे माँ बाप को जैसे घुटनों में बहुत प्रॉब्लम थी, तो उनकी मालिश कीजिए पैरों की, तो वो ठीक हो जाएंगे। वायरल संक्रमण व फ्लू के लिए, आजकल फ्लू फैलना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप किसी गंदे माहौल में रहते हैं या वातावरण बहुत प्रदूषित हो चुका है आज के समय में, हमें इस चीज को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो अगर हमें फ्लू होता है तो पानी में दालचीनी के साथ अजवाइन उबाल लें और फ्लू का इलाज करने के लिए 1 दिन में 4 बार पिएं। शराब की लत, अगर आपके घर में कोई शराब पीता है या आप खुद छोड़ना चाहते हैं, वैसे छोड़ देनी चाहिए। अगर आप शराब छोड़ना चाहते हैं या आपके घर में कोई पीता है, उसकी शराब नहीं छूट रही है, तो यह जड़ी बूटी उन लोगों के लिए बहुत फायदेमंद है जो शराब छोड़ना चाहते हैं या आप किसी से छुड़वाना चाहते हैं। रोज अजवाइन के बीज चबाने से आपके एक हार्मोन में चेंज होता है, जिससे आपकी कुछ लेने की इच्छा
या शराब पीने की लालसा कम हो जाती है। अगर वैसे आप शराब छोड़ना चाहते हैं तो छोड़ सकते हैं, छोड़नी भी चाहिए, तो ये बहुत लाभकारी है और इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। शुक्राणुओं की संख्या, अगर आप कि बच्चा होने की प्रॉब्लम है या स्पर्म काउंट आपका बहुत कम है, शादी के बाद आजकल एक्चुअली हमारा खाना पीना ऐसा हो गया तो स्पर्म काउंट हमारे बॉडी में बहुत कम होते हैं, जिसे हम शुक्राणु भी कहते हैं। तो अगर आप अजवाइन का सेवन करते हैं तो शुक्राणुओं की संख्या बढ़ाता है और समय से पहले अगर आप संकलित हो जाते हैं तो ये उसका इलाज करने के लिए भी कारगर है। इसके बारे में अगर आप चाहते हैं तो मैं और भी बता सकता हूँ, कमेंट करें। पिंपल मुक्त चेहरे के लिए, आजकल के बच्चों में मुहासे और इनकी चीज़ों की बहुत परेशानी हो चुकी है, खासकर जब आप एक युवा अवस्था में आते हैं या आप एक टीनेजर से आप एक मैच्योर बंदे बनते हैं। मामूल सी बात, अगर आप वोट देने लायक होते हैं तो उस उम्र में आप अजवाइन का यूज कर सकते हैं। आप हटाने के लिए चेहरे पर मिला के दही के, माफ कीजिएगा, आप इसे मिलाकर दही के साथ भी लगा सकते हैं। वैसे अजवाइन के बहुत लाभकारी है, बट इसके अगर आप किसी भी अतिरिक्त मात्रा में लें तो ये आपको, कोई भी चीज़ हो, अजवाइन नहीं, आपकी दुनिया में कोई भी चीज़ हो, हमारे वेदों में लिखा गया है कि किसी भी चीज़ की अधिकता ही जहर है। या वो प्यार हो या कोई भी चीज़ हो, कोई भी चीज़ हम अतिरिक्त मात्रा में लेंगे तो वो जहर है। तो अगर आप इसको अजवाइन को भी अधिक मात्रा में लेते हैं तो ये बहुत खतरनाक हो सकती है। इसमें अम्लता हो सकती है, जलन का एहसास हो सकता है, मुंह में आपके छाले हो सकते हैं, पर मुझे नहीं लगता इसको कोई ज़्यादा मात्रा में लेना चाहेगा। यदि आप निम्नलिखित स्थितियों में पीड़ित हैं तो आप अजवाइन ना खाएं, जैसे कि अगर आपके पेट में अल्सर है या मुंह के छाले हैं, अतिरिक्त रक्तस्राव है जो कि हमारी महिलाओं में बहुत आम हो चुका है। अजवाइन इन स्थितियों में इन प्रॉब्लम को बढ़ा सकता है। कहाँ से लें, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। वैसे तो आपके आसपास कोई करियाना की दुकान है या कोई भी पुरानी शॉप है तो ये मिल जाएगा, आपको ईजिली मिल जाएगा। पर अगर आप किसी अच्छी या किसी अच्छे आयुर्वेदिक कंपनी से मंगाना चाहते हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आप किसी और चीज़ के, किसी और जड़ी बूटी के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे बताइए, या आपको इलाज करने की विधि के बारे में पूछना है तो कमेंट कीजिए, मैं बिल्कुल आपके तहे दिल से मदद करने की कोशिश करूंगा। और मेरे साथ जुड़ने के लिए और अपना समय मुझे देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको किसी चीज़ के और बारे में जानना चाहते हैं तो ज़रूर बताएं और सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलें। थैंक यू।